हाय फ्रेंड्स, राधे राधे। पहला स्वाद में आपका स्वागत है। आज चलिए बनाते हैं आलू मसाला भिंडी। ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और ज़्यादातर सबको पसंद आती है। बच्चे भी इसको बहुत ही चाव से खाते हैं। आज चलिए बनाते हैं। ये बहुत ही टेस्टी होती है। आलू के साथ तो भिंडी बहुत ही बढ़िया लगती है। अब चलिए बनाना कैसे है। बहुत ही ईजी तरीका है इसका बनाने का। ये देखिए, ये मिर्ची है, हरी मिर्ची मैं कम ही डालूँगी क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ। अब ये भिंडी धो लेंगे अच्छे से, क्योंकि हरी सब्ज़ी बच्चे बहुत कम पसंद करते हैं, पर मेरे घर में आलू भिंडी बन जाए तो बहुत ही बच्चे पसंद करते हैं। इसको पूड़ी पराठा रोटी हर चीज़ में बहुत ही अच्छी लगती है सबको। ये मेरी बिटिया तो चावल के साथ भी ये आलू भिंडी मसाला खाती है, बहुत अच्छी लगती है उनको। ये 3 आलू ले लिए हैं। आलू इसमें ज़्यादा पड़ेगा, जितनी भिंडी है उससे दुगना आलू पड़ेंगे। ये देखिए, मैंने भिंडी को अच्छे से धो करके सूखने के लिए रख दिया है। अब इसमें आलू काट लेंगे। आलू बहुत छोटे टुकड़े नहीं काटना है, थोड़ी बड़े बड़े पीसेस में काटेंगे इस तरीके से। ये देखिए, क्योंकि आलू में जब जीरा मसाला जो पड़ता है ना तो बहुत अच्छा लगता है। भिंडी के साथ जो आलू बनाए जाते हैं वो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। मेरा थोड़ा गला ख़राब है, इसलिए मैं ज़्यादा स्पष्ट नहीं बोल पा रही हूँ, क्योंकि मैं तीर्थ यात्रा से आई हूँ तो मेरे ठंडा गर्म होने की वजह से मेरे गले में थोड़ा सा खराश हो गई है और मेरा गला बैठ गया है। ये देखिए, इस तरीके से बड़े बड़े पीसेस काटेंगे। भिंडी के भी इसी तरीके से टुकड़े बड़े बड़े काटेंगे। ये देखिए, अब इनको जब तलेंगे ये आलू बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। अब इनको पानी में डालेंगे, तुरंत डायरेक्ट ही पानी में डालना है, नहीं तो लाल पड़ जाते हैं आलू। ये देखिए, अब 2-3 पानी से इनको साफ़ करेंगे। ये प्याज को बड़े बड़े टुकड़ों में काटेंगे। इस तरीके से मिर्ची भी बड़े बड़े टुकड़ों में काट लेंगे। मिर्ची आप अपने स्वाद के अनुसार ही डालिएगा। अगर आपके यहाँ तीखा खाते हैं तो आप ज़रूर डालिएगा, क्योंकि हरी मिर्ची इस समय बहुत ज़्यादा कड़वी भी आ जाती हैं और नहीं भी कड़वी रहती। इसी तरीके से बड़े बड़े टुकड़ों में प्याज भी काटेंगे। ये देखिए, ये देखिए, हमारी प्याज भी इसी तरीके से बड़े बड़े टुकड़ों में कट गई है। 2 प्याज डालेंगे। प्याज का जो फ्लेवर होता है वो भिंडी और करेले के साथ बहुत अच्छा लगता है। प्याज आप ज़रूर डालिएगा। अगर आपके यहाँ कोई नहीं खाता तो स्किप कर सकते हैं, वरना अगर डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप ज़रूर बनाइए इस तरीके से। ये देखिए, बड़े बड़े पीसेस हो गए हैं। अब सब्जी हमारी, अब भिंडी काटेंगे। भिंडी कैसे काटना है, एक एक भिंडी ऊपर को काटेंगे इस तरीके हाथ में लेकर के, क्योंकि इनमें कीड़े होते हैं। गर्मियों के सीज़न की जो भिंडियाँ होती हैं ना, उनमें कीड़े भी होते हैं, तो इसलिए देख करके ही काटना चाहिए। अगर आप अपनी तरफ को मुँह करके काटेंगे भिंडी का तो स्पष्ट दिखाई देगा। जो भिंडी वो कीड़े वाली होगी, ये देखिए बड़े बड़े 1-1 इंच के टुकड़े हैं, आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से। ये हमारी सारी भिंडी कट गई है। अब चलिए बनाते हैं। ये सारी सब्ज़ी हमारी कटी हुई है। एक कढ़ाई रखेंगे गैस में, उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। ये सरसों का तेल है। अब तेल में इतना गरम करना है कि थोड़ा सा धुआं निकलने लगे। अब इसमें जीरा डालना है, हींग डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे, लहसुन डालेंगे। अब डायरेक्ट ही प्याज डाल देना है। अब 1-2 बार चलाएंगे इसको, प्याज को, तुरंत आलू डालेंगे। ये देखिए, इस तरीके से इसके पीस पीस निकल आते हैं प्याज के। ये देखिए, पीस पीस एकदम से पतले पतले पीस अलग अलग हो गए हैं। इस तरीके से चलाते हुए थोड़ी से पकाएंगे 2 मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा इसको रेड नहीं करना है। ये देखिए, अब हमारी प्याज पक चुकी है। जितना हमको पकाना होता तो उतनी पक चुकी है। अब आलू डाल देंगे। ये देखिए, इसमें आलू डालेंगे। आलू इतना डालना है कि इसका वो चलाना है कि इसका जो तेल है वो कोट हो जाए पूरे आलू में, और इसका पानी जो है, पानी थोड़ा सा सूख जाए, इतना चलाना है इसको। ये देखिए, ये पानी इसका जो जल जाता है तो फिर उसके बाद जब भिंडी डालते हैं तो भिंडी बहुत ही बढ़िया पकती है। ये देखिए, दोनों साथ में। अब बिल्कुल भी ढकना नहीं है इसको, अभी इसको खुले ही पकाएंगे। अब इसमें हल्दी डाल देंगे।
हल्दी थोड़ी पहले ही डालना चाहिए ताकि अच्छे से पक जाए। अब इसको भी चला लेंगे, मिला लेंगे अच्छे से। ये देखिए हल्दी हमारी मिल गई है। अब इसको ही धीरे धीरे चलाते हुए पकाएंगे। थोड़ी देर 5 मिनट तक लगातार चलाना है हाई फ्लेम पे, ताकि इसका जो पानी हो वो हट जाए। जब इसका पानी हट जाता है तो बहुत ही टेस्टी बनती है सब्ज़ी। अब इसमें हम नमक डाल देंगे ताकि हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक जाए। ये देखिए, अब इसी तरीके से चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें सारे मसाले डालेंगे क्योंकि हमारी सब्ज़ी पक चुकी है। ये सब्ज़ी मसाला मैंने डाला, ये धनिया पाउडर है, हल्की सी तीखी लाल मिर्ची डालेंगे क्योंकि हरी मिर्ची हम डाल चुके हैं, गरम मसाला। अब इन सबको चला देंगे, अच्छे से मिला लेंगे। अभी मैंने अमचूर पाउडर नहीं डाला, उसको लास्ट में डालूंगी क्योंकि अमचूर पाउडर पड़ने की वजह से जो भी आलू अभी हमारा 80-90% पका हुआ है, 100% नहीं पका। तो अगर अमचूर पाउडर खट्टा डाल देंगे थोड़ा पहले ही तो आलू नहीं पकेगा, इसलिए पूरा आलू पका लेंगे, उसके बाद ही डालेंगे अमचूर पाउडर। सारे मसाले भी इसके साथ पक जाएंगे। ये देखिए, अब अमचूर पाउडर डालेंगे। अब इसको भी मिला देंगे क्योंकि अब हमारी 100% सब्ज़ी पक चुकी है। सारे मसाले और अमचूर पाउडर इनको सबको मिला लेंगे। ये देखिए हमारे आलू बिल्कुल पक गए हैं। एकदम अच्छी सी खुशबू आ रही पूरे किचन में, बहुत अच्छा लग रहा है, देख करके ही खाने का मन कर रहा है। मेरे घर में सबको पसंद आता है आलू मसाला भिंडी, तो बहुत पसंद आता है। मैंने कढ़ाई भिंडी भी बनाई है, आप देख पा रहे होंगे मेरे पिछले वीडियो में कढ़ाई भिंडी पड़ी हुई है, उसको भी बहुत पसंद करते हैं। खाना मेरे घर में हमेशा बनती है। ये देखिए आलू मसाला भिंडी एकदम से रेडी है। आप लोग भी बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। ये देखिए, ये सब्ज़ी बनाना मैंने अपनी मम्मी से सीखा था। अब ये देख लीजिए, आलू पकाएंगे, गरम बहुत है, इसको थोड़ा सा रख के ही तोड़ेंगे। ये देखिए, एक भिंडी भी तोड़ के आपको दिखाएंगे। ये देखिए हमारी भिंडी भी अच्छे से पक चुकी है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। ये मसाला आलू भिंडी हमारा बन चुका है, एकदम रेडी है। अब गैस मैंने फ्लेम भी एकदम धीमी कर दी है, एक नंबर पे कर दिया है ताकि मसाले जले नहीं। अब जो भी कसर होगी इसको ढक देंगे थोड़ी से, लास्ट में जब सब्ज़ी पूरी पक चुकी है। ये देखिए, अब जो भी कसर रही होगी 10 मिनट के लिए मैंने ढक कर रख दिया था, तो वो सारे पक गए होंगे। ये देखिए परफेक्ट आलू मसाला भिंडी तैयार है। आपको अगर मेरा वीडियो ज़रा भी पसंद आया हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा, लाइक करिए, शेयर करिए। ये देखिए, और भगवान से दुआ करिए मेरा जल्दी से गला सही हो जाए ताकि मैं आपको स्पष्ट सारी चीज़ें बता पाऊँ। मेरा गला इतना ज़्यादा चोक हो गया है कि मैं कुछ भी बोलती हूँ तो मेरे दर्द होता है गले में। ये देखिए, अब हमारी मसाला भिंडी एकदम रेडी है। मैं एकदम से धीमी आवाज़ में बोल पा रही हूँ, लेकिन इतना बोल लेती हूँ कि आपको समझ में आ जाए, लेकिन आप मेरे आवाज़ पे ना जाइएगा, मेरा आवाज़ एकदम चोक हो चुका है। अब मेरी मसाला भिंडी एकदम रेडी है। आप लोग भी बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए और मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करिए। मेरा वीडियो इसी तरीके से फुल वॉच देखते जाइए। मेरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से फुल वॉच बने रहिए, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिए। जिन्होंने सब्सक्राइब ना किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे वीडियो जो भी जितने वीडियो पढ़ते हों उसका फ़ायदा आपको मिल पाए, और मुझे अपना प्यार दुलार इसी तरीके से लुटाते रहिए, मेरा सपोर्ट बनाए रहिए। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।